हेलो गाइस, क्या हाल है? ठीक हो? तो गाइस आज हम आपको ये दिखा रहे हैं, ये मोटर ख़राब हो गई थी, दोबारा बिल्कुल सही हो के आई थी। दोबारा ये इसके दरमियान में नीचे डोरी जो वो प्लम्बर भाई है वो अभी इसकी डोरी जो पुरानी वो निकाल रहा है। पहले दोबारा इसमें नई डोरी डालेगा और इसके बदले बाद में इसको ऊपर मोटर लगाएंगे तो ये तमाम इसको ओके करेंगे, क्योंकि ये तमाम बैरियर टाउन में बड़ी जो मोटर टैंकी में पानी देती है वो वाली मोटर, इसकी डोरी ख़राब हो गई थी। तो ये भाई आप देख रहे हैं, डोरी को पहले प्रेस करेगा, इसके बाद इसको ग्रीस लगाएगा, इसके बाद इसको इसमें डालेगा, बाद में मोटर घसाएंगे। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो शेयर कमेंट करना, चैनल सब्सक्राइब करना। तो हमारे चैनल का नाम है ऑलराउंडर देसी व्लॉग्स। तो मुकम्मल हमारी वीडियो देखना। ओके, अल्लाह हाफिज़।